तरक्की याफ़्त मुल्कों में जहाँ अक्सर मर्द और औरत बात मजबूर होते हैं कि दोनों मिलकर घर चलाएं तो लड़कियों को जब वो वह तालीम की वरज़ से जाती हैं तो क्या तरजीहत उनके पेश नज़र होनी चाहिए इस्लामी तालीम के मुताबिक देखें इस्लामी तालीम के मुताबिक तो सबसे अव्वल खिदमत वाले मौाक़े को तरजीह देनी चाहिए और ऐसे प्रोफेसन को की तैयारी को तरजीह देनी चाहिए जिनमें औरत का एक्सपोजर कम से कम हो जहाँ पब्लिक एक्सपोजर ज़्यादा हो वहाँ उस प्रोफेशन से एतराज बहर हाल बेहतर है इसलिए बहुत से ऐसे प्रोफेशन हैं जिनमें एक्सपोजर के बगैर अब ये लेडी डॉक्टर है मसलन उसका पब्लिक एक्सपोजर नहीं होता उसका एक महदूद माहौल में ऐसे माहौल में जहां इस किस्म की गंदगी का कोई सवाल नहीं पैदा होता मरीज मर रहे हैं हर वक्त आगवत का ख्याल पैदा हो रहा है और दुख भी है खुशियाँ भी हैं मगर माहौल मुख्तलिफ है वहाँ अगर कोई ख़तरा है तो उन प्राइवेट मजालस में है जहाँ लेडी डॉक्टर और डॉक्टर इकट्ठे होकर बैठ कर, कर गप लड़ाते हैं इकट्ठे प्रोग्राम बनाते हैं चलो फला जगह जाएं फला जगह जाए वहां से अहमदी लेडी डॉक्टर को कर, एतराज करना चाहिए क्योंकि वो प्रोफेशन की मजबूरी नहीं वो सोशलाइजेशन है बस मेडिकल प्रोफेशन में अगर सोशलाइजेशन को एक तरफ कर दें तो मुसलमान औरत के लिए एजाज़ का मकाम है ख़तरे का कोई मकाम नहीं इसलिए मैं कहता हूँ बेशक करें टीचर्स हैं उनमें भी एक ऐसा फासला होता है तलबा का और टीचर्स का और टीचर का मिजाज ही एक अलग बन जाता है उसमें एक्सपोजर मेरे नज़दीक कम से कम है बाकीों के मुकाबले पर इसलिए वहां भी गालबा अगर चुनना चाहे चुनना पड़े तो कोई हर्ज नहीं होगा और तालीम वैसे ही एक इल्म, आल इल्म इल्माने के अंदर ये दोनों बातें आ रही हैं एक बदनी शफा और दूसरे इल्म की तरवीज ये दोनों बातें इन दो प्रोफेशन से ताल्लुक़ रखती हैं इसलिए मज़ीद तक़बीयत मिलती है मेरे इस्तेदाल को कि अच्छे प्रोफेशन ऐसे हैं जिनमें औरत को अहम मुसमान औरत को तरजीह देनी चाहिए फिर उसके बाद आ जाता है वकालत वकालत के मैदान में भी अहमदी खातन के लिए गुंजाइश है क्योंकि वकील को जो एक्सपोजर मिलता है उसमें उसकी इज्जत उसके एहतराम पर कोई किसी किस्म का ख़तरा नहीं होता बल्कि वो एक हॉकश एटीट्यूड इख्तियार करता है वकील और फिर फर्म्स ऐसी हैं बाज वकालत के दफ्तरी माहौल में टेक्निकली नहायत ही संजीदगी के साथ इल्म से तार्ल रखने वाले मजामीन पर काम हो रहा होता है और सोशलाइजेशन कोई नहीं देखी हमने कहीं सोलिस की फर्म्स में या वला की फर्म में मुझे तो कोई मिसाल नज़र नहीं आई कि सोशलाइजेशन हो रही हो तो वो हिस्सा भी महफूज नजर आता है फिर बाज रिसर्च के मैदान हैं उनमें प्योरली रिसर्च स्कॉलर्स के तौर पर अहमदी खातन बहुत काम कर सकती हैं तो ये प्रोफेशन हैं जो बड़े मोज़ प्रोफेशन हैं और इनकी तरफ अगर किए जाए तो ठीक है सेक्रेटेरियल जॉब जो हैं उनमें ख़तरात रहते हैं हर जगह अगरचे ऑफिस है लेकिन सेक्रेटेरियल जॉब अपने खतरा से खाली नहीं है इसलिए उसको मैं सबसे कम तरजीह दूंगा अगर देनी पड़े शॉप शॉप्स के ऊपर एक्सपोजर यह भी सख्त मजबूरी की हालत में जब एक औरत को बाहर जिंदगी कमाने कमाने की खातिर कुछ करना है ठीक है वरना यह भी नस्बता ज्यादा एक्सपोजर की जगह है और कम इज्जत की जगह है